Good morning to you all. As we begin this day, the day the Lord has appointed, and we are celebrating the Divine Mercy Sunday, and it is the resurrection scene. Let's start with the morning prayer. I invite everyone to join me so that the Lord may bless all of us. Let's call upon that resurrected Lord. Queen of Heaven, rejoice. Hallelujah. Hallelujah. For he whom you were worthy to bear, hallelujah, has risen, as he said, hallelujah. Pray for us to God, hallelujah. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, hallelujah. For the Lord has risen indeed, hallelujah. Let us pray. O God, through the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, you have filled the world with joy. Grant, we beseech you, that through the Virgin Mary, his mother, we may obtain the joys of eternal life through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Since it is Divine Mercy Sunday, we will pray the chaplet. And in this chaplet, I invite you all to pray for the world, pray for the sinners, that God's mercy may be on us, on all sinners, and especially during this pandemic time, God may have mercy on sick people, people who are in fear, people, those who have departed from us due to this coronavirus and other incidents. And also we pray for all those people who have no opportunity to meet the Lord in the sacrament of reconciliation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. The Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day rose again. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, the soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world.
for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, sword and beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and sins of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer thee the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those for the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. Holy
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Concluding prayer. Eternal God, in whom mercy is endless and treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Now let us get ready for the Eucharistic celebration. We are fathers here. Father Vipin will be the main celebrant. I will be the celebrant with him. And Father Vargas is around us. And our helper boy, Benanchis, also is present in this Eucharist. I welcome you all. Let us prepare ourselves for the Eucharist. Please take page number 25. ये पल है शुभ आज का, आते हम तेरे द्वार पे, मन में बसी है तेरी आस्था,
आज हम ईश्वरीय दया का पर्व मना रहे हैं। आइए इस सुंदर दिन में हम विश्व भर के लिए प्रार्थना करें, विशेषकर हम प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रार्थना करें, ताकि हमारे ऊपर प्रभु की दया आ जाए। पिता और पुत्र पवित्र आत्मा के नाम पर हमारे प्रभु यीशु मसीह की कृपा, ईश्वर का प्रेम तथा पवित्र आत्मा का सहचर्य आप सबों को प्राप्त हो। प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम ईश्वरीय दया का पर्व मना रहे हैं। यह पर्व हमें याद दिलाता है कि ईश्वर दया से परिपूर्ण है। वो हमें हमारे पापों को क्षमा करने के लिए तैयार है। हम ईश्वर के दया के बारे में पवित्र बाइबल में पाते हैं। पवित्र बाइबल ईश्वरीय दया से भरा हुआ है। शुरू से लेकर अंत तक ईश्वर के दया को दर्शाया गया है पवित्र बाइबल में। आइए हम उस दयावान प्रभु के पास जाएं। प्रभु यीशु हमें एक अवसर दे रहा है अपने पापों के लिए पश्चाताप करने के लिए। आइए हम इस मिसा के लिए शुरुआत में अपने पापों के लिए ईश्वर से क्षमा की याचना करें, ताकि हम इस मिसा बलिदान को योग्य रीति से चढ़ा सकें। हम सब मिलकर बोले, हे भाई और बहनों, मैं सर्वशक्तिमान और आप लोगों के सामने स्वीकार करता हूँ कि मैंने मन वचन कर्मों से और अपना करके पूरा न करने से बार बार पाप किया है। मैं अपना दोष स्वीकार करता हूँ। इसलिए मैं धर्मी कुआरी मरियम से सब स्वर्ग दूतों, सब संतों और आप लोगों से, हे भाई और बहनों, विनती करता हूँ कि आप मेरे लिए प्रभु ईश्वर से प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान ईश्वर हम लोगों पर दया करे और हमारे पाप क्षमा कर हमको अनंत जीवन प्रदान करे। आमीन। प्लीज टेक पेज नंबर 34। दया करो प्रभु हे मेरे नाथ, कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ। दया करो प्रभु हे मेरे नाथ,
कृपा करो प्रभु हे मेरे नाथ तेरी करुणा प्रेम शांति मेरे सारे पाप हरे तेरी करुणा प्रेम शांति मेरे सारे पाप हरे मेरे ईश्वर मुझे बचाओ मेरे ईश्वर मुझे बचाओ मरण Please take page number 42. परमेश्वर की महिमा स्वर्ग में हो हम प्रार्थना करें।
हे सर्वशक्तिमान दयामयेश्वर, तू पुनरुत्थान के पर्व द्वारा अपने भक्तों का विश्वास दीप अधिक प्रज्वलित करता है। हम पर अपने कृपा दानों की वर्षा कर और ऐसा ज्ञान दे कि हम भलीभांति समझे कि किस जल से हम स्वच्छ हुए हैं, किस आत्मा से हमारा नवजन्म और किस रक्त से हमारा प्राण हुआ है। यह प्रार्थना सुन ले हमारे प्रभु और तेरे पुत्र यीशु क्राइस्ट के द्वारा, जो ईश्वर होकर तेरे तथा पवित्र आत्मा के साथ युगानुयुग जीते और राज्य करते हैं। पहला पाठ प्रेमिक चरित्र। नई विश्वासी दत्तचित होकर प्रेरितों की शिक्षा सुना करते थे। भ्रातृत्व के निर्वाह में ईमानदार थे और प्रसाद वितरण तथा सामूहिक प्रार्थनाओं में नियमित रूप से सम्मिलित हो जाया करते थे। सबों पर विस्मय छाया रहता था क्योंकि प्रेरित बहुत से चमत्कार एवं चिन्ह दिखाते थे। सब विश्वासी एक हृदय थे, उनके पास जो कुछ था उनमें सबों का साझा था। वे अपनी चल अचल संपत्ति बेचते थे और उसकी कीमत हर एक की जरूरत के अनुसार सबों में बांटते थे। वे सब मिलकर प्रतिदिन मंदिर जाया करते थे और निजी घरों में प्रसाद वितरण में सम्मिलित होकर निष्कपट हृदय से आनंद पूर्वक एक साथ भोजन करते थे। वे ईश्वर की स्तुति किया करते थे और सारी जनता उन्हें बहुत मानती थी। प्रभु प्रतिदिन उनके समुदाय में ऐसे लोगों को मिला देते थे जो मुक्ति प्राप्त करने वाले थे। यह प्रभु की वाणी है। ईश्वर को धन्यवाद। हमारा अनुवाक्य है हालेलुया हालेलुया। इज़राइल का घराना यह कहते जाए उसका प्रेम अनंत काल तक बना रहता है। हारून का घराना यह कहता जाए उसका प्रेम अनंत काल तक बना रहता है। प्रभु पर श्रद्धा रखने वाले यह कहते जाए उसका प्रेम अनंत काल तक बना रहता है। अनुवाक्य हालेलुया। वे मुझे धक्का देकर गिराना चाहते थे किंतु प्रभु ने मेरी सहायता की। प्रभु ही मेरा बल है और मेरे गीत का विषय, उसी ने मेरा उद्धार किया है। जिस पत्थर को निकाल दिया था वही कोने का पत्थर बन गया। गुरु है, यह प्रभु का ठहराया हुआ दिन है, हम आज प्रफुल्लित होकर आनंद मनाएं। अनुवाक्य हालेलुया। दूसरा पाठ संत पेत्रुस का पहला पत्र। धन्य है ईश्वर हमारे प्रभु यीशु मसीह का पिता, मृतकों में से मसीह के पुनरुत्थान द्वारा उसने अपनी महती दया से हमें जीवन आशा से परिपूर्ण नव जीवन प्रदान किया। आप लोगों के लिए वह अक्षय अदूषित तथा अविनाशी है। आपके विश्वास के कारण ईश्वर का सामर्थ्य आपको उस मुक्ति के लिए सुरक्षित रखता है जो अभी से प्रस्तुत है और समय के अंत में प्रकट होने वाली है। यह आप लोगों के लिए बड़े आनंद का विषय है। हालांकि अब थोड़े समय के लिए आपको अनेक प्रकार के कष्ट सहने पड़ते हैं,
ये इसलिए होता है कि आपका विश्वास परीक्षा में खरा निकले। सोना भी तो आग में तपाया जाता है और आपका विश्वास नश्वर सोने से कहीं अधिक मूल्यवान है। इस प्रकार यीशु के प्रकट होने के दिन आप लोगों को प्रशंसा सम्मान तथा महिमा प्राप्त होगी। आपने उन्हें कभी देखा नहीं फिर भी आप उन्हें प्यार करते हैं और उन्हें देखे बिना आप उनमें विश्वास करते हैं। जब आप लोग अपने विश्वास का प्रतिफल अर्थात अपने आत्मा की मुक्ति प्राप्त करेंगे तो एक अकथनीय तथा दिव्य उल्लास से आनंदित हो उठेंगे। यह प्रभु की वाणी है। ईश्वर को धन्यवाद। धन्य है वे जो बिना देखे ही विश्वास करते शांति मिले और इसके बाद उन्हें अपने हाथ और अपनी बगल दिखाई। प्रभु को देखकर शिष्य आनंदित हो उठे। यीशु ने उनसे फिर कहा तुम्हें शांति मिले, जैसे पिता ने मुझे भेजा है वैसे मैं तुम्हें भी भेजता हूं। ये कहने के बाद यीशु ने उनको उन पर फूंक कर कहा पवित्र आत्मा को ग्रहण करो। तुम जिन लोगों के पाप क्षमा करोगे वे अपने पापों से मुक्त हो जाएंगे और जिन लोगों के पाप नहीं क्षमा करोगे वे अपने पापों से बंधे रहेंगे। यीशु के आने के समय 12 में से एक थॉमस जो एमल कहलाता था उनके साथ नहीं था। दूसरे शिष्यों ने उनसे कहा हमने प्रभु को देखा है। उसने उत्तर दिया जब तक मैं उनके हाथों में कीलों का निशान ना देखूं, कीलों की जगह पर अपनी उंगली ना रख दूं और उनकी बगल में अपना हाथ ना डाल दूं मैं तब तक विश्वास नहीं करूंगा। 8 दिन बाद उनके शिष्य फिर घर के भीतर थे और थॉमस उनके साथ था। द्वार बंद होने पर भी यीशु उनके बीच आ खड़े हो गए और बोले तुम्हें शांति मिले। तब उन्होंने थॉमस से कहा अपनी उंगली यहां रख दो, देखो ये मेरे हाथ है, अपना हाथ बढ़ाकर मेरी बगल में डालो और अविश्वासी नहीं बल्कि विश्वासी बनो। थॉमस ने उत्तर दिया मेरे प्रभु मेरे ईश्वर। यीशु ने उससे कहा क्या तुम इसलिए विश्वास करते हो कि तुमने मुझे देखा है, धन्य है वे जो बिना देखे ही विश्वास करते हैं। यीशु ने अपने शिष्यों के सामने और बहुत से चमत्कार दिखाए जिनका विवरण इस
पुस्तक में नहीं दिया गया है, इनका ही विवरण दिया गया है, जिससे तुम विश्वास करो कि यीशु ही मसीह ईश्वर के पुत्र हैं और विश्वास करते हुए उनके नाम द्वारा जीवन प्राप्त करो। यह प्रभु का सुसमाचार है। क्रिस्त में प्रिय भाई और बहनों, प्रभु के जी उठने के बाद 8 दिन के बाद का ये कितना सुंदर है। अपने शिष्यों को दिखाई देते हैं, थॉमस नहीं था, और थॉमस कहता है कि जब तक मैं अपना उंगली प्रभु के हाथों के निशान में ना रख दूं, अपने उंगली को कीलों की जगह पर ना रख दूं और अपना हाथ उनके बगल में ना डाल दूं, तब तक मैं विश्वास नहीं करूंगा। और आखिरी में प्रभु हमें कहते हैं कि जो नहीं देख के विश्वास किए हैं वो उससे भी बड़ा है, धन्य है वे जो बिना देखे ही विश्वास करते हैं। हम सब पुनरुत्थान के लोग हैं और पुनरुत्थान का मुख्य कारण है प्रभु का प्रेम। प्रभु का प्रेम उनकी दया की वजह से। आज फादर विपिन ने प्रस्तावना में कहा था कि हम प्रभु की दया का पर्व मना रहे हैं, उनके करुणा का पर्व मना रहे हैं। और ये करुणा या दया क्या है, हम थोड़ा सा उस पर मनन करें। प्रभु के दया को समझना है तो थोड़ा सा हम न्याय की परिभाषा सुने। न्याय क्या होता है? न्याय होता है नियम के अनुसार किसी को बरी करना, उनको न्याय दिलाना, या उनका जो खोया हुआ है या जो उनका सम्मान है या चीज है उसको वापस दिलाना, या किसी ने कोई गुनाह किया है तो किसी ने कोई किसी को दुखाया है तो उसके अनुसार दंड देना। ये दंड यहां तक भी हो सकता है, मृत्यु भी हो सकती है, मृत्यु दंड भी दिया जा सकता है। यह न्याय, एक सही न्याय तब कहते हैं किसी के साथ अन्याय नहीं हुआ। परंतु दया का परिभाषा थोड़ा सा बढ़कर, ये न्याय से बढ़कर है। दया वो होती है न्याय के अनुसार दंड मिलना चाहिए, न्याय के अनुसार थोड़ा सा मिलना चाहिए, परंतु दया वो है उस दंड को दिए बिना जो हम उसके लायक नहीं है उसको देना। और वो दया तभी उत्पन्न हो सकती है जब किसी के पास प्यार है, उसके उसको समझने के लिए कुछ मैं उदाहरण के साथ समझाना चाहता हूं। एक विदेश की कहानी है, सच्चाई है। एक व्यक्ति जिम विलियम्स करके अपने कार में बहुत ही स्पीड में जा रहा, रात का समय था, देर रात का, और ट्रैफिक पुलिस ने उनको देखा कि वो नियम का उल्लंघन कर रहे हैं, उनका पीछा किया, उनको फ्लैशलाइट दिखाकर उनको रुकवाया। रोककर बहुत ही गुस्से में एक सीनियर ऑफिसर जिम विलियम के पास जाते हैं और कहते हैं कि आपने बहुत ही तेजी से गाड़ी चलाया और नियम का उल्लंघन किया, इसलिए आपको दंड मिलेगा, आपका लाइसेंस कैंसिल होगा, आपको बहुत बड़ी बाइल रकम आपको देना पड़ेगा। परंतु उसी ऑफिसर ने उस गाड़ी में अपना टॉर्च लगाकर देखा, जिनके 3 बच्चे सो रहे थे पीछे के, और एक सीट में उसके 2 कुत्ते थे, और ये देखा कि जिम का बहुत बड़ा
परिवार है और जिम खुद बहुत परेशान लग रहे थे। वो अपने इरादे को बदल देते हैं और कहते हैं, जिम तुमने गलती तो की है, गलती के अनुसार तुमको दंड मिलना चाहिए, बहुत बड़ा दंड देना चाहिए, हो सकता था आपका लाइसेंस भी कैंसिल हो जाता था, परंतु आप गाड़ी तेज नहीं चलाना, आपका परिवार बड़ा है, धीरे से चलो, इतना कहकर छोड़ कर जाते। दूसरा और एक इंसिडेंट आपके सामने रखता, ये टाइम मैगजीन का 1984 का जो कवर पेज में दो व्यक्तियों का चित्रण दिया गया पिक्चर, और उसमें हमारे पूर्व सन पापा जॉन पॉलस द्वितीय उनका चित्र और उनको मारने वाले का चित्र, मेहमद अली आका इनका चित्र दिया गया था, और उसमें ये दोनों व्यक्ति ऐसा लग रहे थे कि आपस में बहुत ही दोस्ताना बात कर रहे हैं और सीन था एक बंदी गृह में। इसका इतिहास क्या था? ये मेहमद अली जो एक जवान था, सन पापा को जिंदा मारने के लिए कोशिश कर रहे थे, उन्होंने उन पर गोली चलाया था, उनको घायल किया था, उनका इरादा था कि उनको मार डाले, परंतु ईश्वर की कृपा से संत पापा बच जाते हैं जो आज संत है। जैसे ही वो अपने पलंग से उठते हैं, अस्पताल से छूट जाते हैं, अपने गुनहगार से मिलने जाते हैं, मैं बता दी से जाकर मिलते हैं और चुपचाप मिलते हैं, किसी को पता नहीं आज तक उन्होंने क्या बात की। कहते हैं मैं अपने दोस्त को ये बात पता है, दूसरों को इसकी जानकारी नहीं चाहिए। ये सही सही दर्शाता है कि संत पापा ने अपने गुनाहगर को, अपने को मारने वाले को क्षमा कर दिया। ये है प्रभु की दया या दया का ही कुछ उदाहरण। अपने देश में, भारत देश में ग्रैंड स्टेन्स की कहानी आपने सुना, ग्रैंड स्टेन और उनके जो प्यारे दो बच्चों को गाड़ी में चलाया था लोगों ने, परंतु कुछ साल के बाद उनके ही पत्नी ने, मिसेस स्टेन्स ने उन गुनहगार को क्षमा कर दिया। आप ये भी जानते हैं सिस्टर रानी मरिया के गुनाहगार जिन्होंने उनको चूरा तोप तोप कर मार दिया था, बस में उतार कर मार डाला था, परंतु आज रानी मरिया के सिस्टर रानी मरिया के परिवार ने उस व्यक्ति को क्षमा किया और अपना भाई बना दिया। ये हैं दया के कुछ उदाहरण। इन उदाहरण के साथ हम ईश्वर की दया के बारे में सुनते, आज ईश्वर हमें कहता है कि दयालु पिता। प्रभु की बात हम माने, पिछले शुक्रवार को, पुण्य शुक्रवार को हमने प्रभु को सुना था, प्रभु हे पिता उन्हें क्षमा कर, वो नहीं जानते वो क्या कर रहे हैं, किनको क्षमा करना है, उन्हीं के गुनहगार, उन्होंने उनको सताया, उनको परेशान किया, उनके कोड़े मारे, उनको अपमान किया और आखिरी में उनको सूली पर चढ़ाया, इतना घोर अपराध किया, फिर भी उस दुख दर्द में क्रूस से प्रभु यीशु कहते हैं प्रभु ने क्षमा कर, पिता उन्हें क्षमा कर। आज प्रभु हमसे ही कहते हैं बी मर्सीफुल एज योर हेवनली फादर इज मर्सीफुल। आज मैंने एक किताब लाया है, वो फ्रांसिस ने लिखा था, मिजरी कॉर्पिया वॉल्टस द फेस ऑफ मर्सी। संत पिता फ्रांसिस ने ये लिखा था ये जुबली ईयर पर, मर्सी ईयर पर, और ये लिखा था कि कैसे हमारे ईश्वर पिता दयालु है, हम कैसे उनके जैसा बने, इसमें अनेक बातें लिखी गई।
और सबसे इम्पोर्टेंट बात वो कहते हैं कि हमारा पिता हमें प्यार करता है, हमारा पिता हमसे इतना बेहद प्यार करता है कि वो हमें क्षमा करता है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, पांच बार नहीं, दस बार नहीं, सौ बार नहीं, लाखों बार, जितने बार हम आएंगे। इसलिए इस जुबली ईयर का जो बुलेटिन है, बुल है, उसमें सबसे पहला वाक्य है जीसस क्राइस्ट इज द फेस ऑफ द फादर्स मर्सी। प्रभु यीशु का चेहरा है वो उस उनके पिता का, उनका पिता का चेहरा है। प्रभु यीशु कोई नहीं, कोई और नहीं, परंतु पिता का चेहरा। इस किताब में खूब सारे बातें कहे गई है। Mercy has become living and visible in Jesus of Nazareth, reaching its culmination in him, the Father rich in mercy. कहते हैं कि पिता ईश्वर का जो प्यार है वो इतनी ऊंचाई तक पहुंचा है कि प्रभु यीशु ने उसको कलवारी तक हमें पहुंचाया और वहां दिखाया कि प्रभु का प्यार क्या है। और उस किताब में बहुत सारे अन्य बातें हमारे सामने रखी गई हैं, वो प्रभु हमें सिखाते हैं कि कैसे हम पेशेंट रहे सबके साथ, बहुत ही हमदर्दी से जिए, कैसे दयालु बने, कैसे दूसरों के ऊपर करुणा दिखाए, कैसे हम उस प्रभु के जैसे बने। संत पापा फ्रांसिस एक शब्द उपयोग करते हैं, वो कहते हैं कि विसरल। विसरल एक हमारे शरीर का एक अंग है, वो अंग में कहा गया है कि वो प्यास से उमड़ कर बाहर आता है। इट गशेस फोर्थ फ्रॉम द डेप्थ्स नेचुरल, फुल ऑफ टेंडरनेस एंड कंपैशन, इंडल्जेंस एंड मर्सी। इस प्यार में ज्यादा दिमाग का काम नहीं है, रीजनिंग नहीं है, इस प्यार में दया, प्यार, इस प्यार में अंदर से भावनाएं, ये प्यार भावनाओं से प्रेरित, क्योंकि मैं प्यार करता हूं मैं बार बार क्षमा करता हूं। इसलिए प्रभु यीशु बहुत सारे उदाहरण देते हैं, आप देख लीजिए उड़ाव पुत्र, उनका उदाहरण देते हैं। वो व्यक्ति जिन्होंने अपने सहकर्मी को क्षमा नहीं किया परंतु उनके मालिक ने क्षमा किया था, हमें सिखाते हैं कि बार बार क्षमा। वो प्रभु जो है वो अपने गुनाहगारों को क्षमा करते हैं। जो बाकी लोग आए थे वो कहते हैं मैं भी क्षमा करता, मैं भी आपसे कुछ नहीं करूंगा, केवल दोबारा पाप न करता। आज हम ये त्योहार मना रहे तो आज का दूसरा पार्ट संत पौलुस कहते हैं कि संत पेत्रुस कहते हैं कि धन्य है ईश्वर हमारे प्रभु यीशु मसीह का पिता, मृतों को में से मसीह के पुनरुत्थान द्वारा उसने अपनी महती दया से हमें जीवंत आशा से परिपूर्ण नवजीवन प्रदान किया है। महती दया से उन्होंने हमें नवजीवन दिया है। अभी अभी हमने दया याचना में एक सुंदर गाना गाया था, उस गाने में लिखा गया है दया करो प्रभु दया करो ना, और उसने कहा कि तेरी करुणा प्रेम शांति मेरे सारे सारे पाप हरे, मेरे ईश्वर मुझे बचाओ मेरा मन निर्मल कर दो। वो सुंदर शब्द हम गाए हैं, परंतु ये एहसास दिलाता है क्या हम सच में प्रभु से दया याचना करते करते हैं तो प्रभु हम पर दया करेगा। और दूसरी बात प्रभु कहते हैं तुम भी दयालु बनो अपने पिता की जैसे। हमें अनेक मौके हैं अपने जीवन में दयालु बनने के, दैनिक जीवन में हम कोशिश करें। इन दिनों संसार पर दया की करुणा की बहुत जरूरत है। आज संसार संकट में है, इस महामारी के कारण सब लोग डरे हुए, ऐसे समय पर हम उस दयावन करुणा से बराबर प्रभु से प्रार्थना करें, वो हम सबको संभाले, हमारे पाप क्षमा करें, हमें अपने नवजीवन से भर दे और हमें उनका प्रतिरूप बनाए, हमारे अंदर
दया उमड़ पड़े ताकि हम प्रभु की दया से हमेशा पुनरुत्थान के जीवन जी सके। मैं आप सबको उस प्रभु के दया का याचना करता हूँ। प्रभु आपके सामने, आपके जीवन में, अपने परिवार में, अपने कम्युनिटी में, अपने देश में, अपने संसार में प्रभु दया करके हमें संभाले और हमें भी दयालु बनाए। आइए हम सब मिलकर अपने विश्वास की घोषणा करें। हम स्वर्ग और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर में विश्वास करते हैं और उसके इकलौते पुत्र हमारे प्रभु यीशु क्राइस्ट में हम विश्वास करते हैं, जो पवित्र आत्मा के द्वारा गर्भ में आए और हमारी मरियम से जन्मे। उन्होंने मत्तियोस पिलातुस के शासन काल में चढ़ाए गए, मर गए, दफनाए गए और अधोलोक में उतरे, तीसरे दिन मृतों से जी उठे, स्वर्ग गए, सर्वशक्तिमान पिता ईश्वर के दाहिने विराजमान है और वहां से जीवित और पुण्यों का न्याय करने आएंगे। हम पवित्र आत्मा, पवित्र कैथोलिक कलीसिया, धर्म के सौभाग्यदा, पापों की क्षमा, शरीर के पुनरुत्थान और अनंत जीवन में विश्वास करते हैं, आमीन। प्रिय भाई और बहनों, पास्का के दूसरे रविवार को यानी सप्ताह के प्रथम दिन संध्या समय पुनर्जीवित यीशु अपने शिष्यों को बंद कमरे में दर्शन देते हैं और उन्हें अपनी शांति प्रदान करते हुए उनको पवित्र आत्मा का वरदान देते हैं और इस तरह वे अपने शिष्य को मिशन कार्य के लिए तैयार करते हैं। आइए हम पिता ईश्वर से प्रार्थना करें कि हम भी क्रिस्त के पवित्र वचनों का संदेशवाहक बन सके और कहें, हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। सभी धर्माध्यक्षों, याजकों और धर्माधिकारियों के लिए प्रार्थना करें कि वे ईश्वर के राज्य के विस्तार के लिए लोगों के बीच न्याय और शांति स्थापित कर सकें। इसके लिए हम पिता ईश्वर से प्रार्थना करें। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। आज हम दिव्य करुणा का रविवार मना रहे हैं। हम प्रार्थना करें कि संत फौस्टिना की प्रार्थना द्वारा स्वर्ग का द्वार खुल जाए और ईश्वर की महती दया व करुणा पर हम पर और पूरी दुनिया पर बहते रहे। इसके लिए हम पिता ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। प्रारंभिक क्रिश्चियन विश्वासियों की भावना जो ने प्रार्थना पूजा आराधना दीनहीनों और कमजोरों को की देखभाल करने में उन्हें एकजुट करती थी, हम प्रार्थना करें कि यही भावना हमारे पल्ली समुदायों के लिए बीच में आदर्श बने। इसके लिए हम प्रार्थना करें। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। हमारे देश के सभी नेतागण गरीब और असहाय लोगों के प्रति विशेष ध्यान दें और उनकी मदद के लिए सदा तत्पर रहें। इसके लिए हम पिता ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। इस विश्व बलिदान में उपस्थित जो अपने अपने घरों से इन दिनों गिरजाघर में नहीं आ सकते हैं, जो अलग अलग जगह पर हैं, अपने परिवारों में बंद है, घरों में बंद है, हम सभी विश्वासी के लिए प्रार्थना करें कि दिव्य दया का यह रविवार यथार्थ में ईश्वर की महती दया और करुणा हमारे जीवन में साकार हो। इसके लिए हम पिता ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन। हम पूरे संसार के लिए प्रार्थना करें जो इस महामारी के कारण दुखित हैं, परेशान हैं, प्रभु हम पर दया करें, हम सबको बचाएं, सभी बीमारों पर प्रभु की चंगाई का हाथ हो, जो मरे हैं और खास करके मिस बलिदान के बिना या साक्रमेंट के बिना जो मरे हैं प्रभु उन पर दया करें। इसके लिए हम प्रार्थना करते हैं। हे पिता हमारी प्रार्थना सुन।
अपनी निजी प्रार्थनाओं को भी प्रभु के चरणों में समर्पित करें मौन रूप से। हे परम दयालु पिता ईश्वर, हम तेरे पुत्र को हमें प्रदान करने के लिए तुझे धन्यवाद देते हैं, जिन्होंने अपने शिष्यों को पवित्र आत्मा का वरदान और पाप की क्षमा करने की शक्ति तथा मिशन कार्य संपन्न करने का अधिकार दिया। हमें यह कृपा दे कि हम तेरे पुत्र की मुक्ति के कार्य में सहभागी हो सके। हम यह प्रार्थना करते हैं उन्हीं हमारे प्रभु यीशु क्रिस्त के द्वारा। आमीन। Please take page number 100, hymn number 288. Kabul karo tum prabhu hamara हमारे पास का मेमना बलि चढ़ाए गए हैं। यही सच्चा मेमना है जिन्होंने संसार का पाप कर लिया है। इन्होंने स्वयं मृत्यु सहकर हमारी मृत्यु नष्ट कर दी और अपने पुनरुत्थान से हमें नव जीवन प्रदान किया है। इसलिए हम स्वर्ग के समस्त दूत गणों से मिलकर तेरी स्तुति करते हुए निरंतर एक स्वर से गाते हैं।
Please take page number 123. सबसे पावन मनहर सुंदर हे जगत का
इसी भांति भोजन के बाद उन्होंने कटोरा लिया, तुझे धन्यवाद दिया और उसे अपने शिष्यों को देते हुए कहा, तुम सब इसे लो और पियो, यह मेरे रक्त का कटोरा है, नवीन और अनंत व्यवस्था का रक्त, जो तुम्हारे और सबके पापों की क्षमा के लिए बहाया जाएगा। तुम मेरी स्मृति में यह किया करो। हमारे अपराध हमें क्षमा कर,
जैसे हमने अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं और हमें परीक्षा में डाल परंतु बुराई से बचा। हे प्रभु, हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, सभी बुराई से हमें बचा और इस जीवन में हमें कृपा पूर्व शांति प्रदान कर, सदा पाप से दूर और हर विपत्ति से सुरक्षित रहे और उस दिन की प्रतीक्षा करते रहे जब हमारे मुक्तिदाता यीशु क्रिस्त फिर प्रकट होकर हमारी मंगलमय आशा पूरी करेंगे, क्योंकि तेरा राज्य, तेरा सामर्थ्य और तेरी महिमा अनंतकाल तक बनी रहती है। हे प्रभु यीशु क्रिस्त, तूने अपने प्रेरितों से कहा है, मैं तुम्हारे लिए शांति छोड़ जाता हूँ, अपनी शांति तुम्हें प्रदान करता हूँ, पापों पर नहीं अपनी कलीसिया के विश्वास पर दया दृष्टि डाल और उसे शांति तथा एकता प्रदान कर, युगानुग जीता और राज्य करता है। आमीन। प्रभु की शांति सदा आप लोगों के साथ रहे और आपके साथ भी। हम परस्पर शांति अभिवादन करें। ईश्वर के मेमने, तू संसार के पाप भर लेता है, हम पर दया कर। हे ईश्वर के मेमने, तू संसार के पाप भर लेता है, हम पर दया कर। हे ईश्वर के मेमने, तू संसार के पाप भर लेता है, हमें शांति प्रदान कर। देखिए, ईश्वर का मेमना जो संसार के पाप भर लेता है, धन्य है वे जो प्रभु के बोझ में बुलाए जाते हैं। हे प्रभु, मैं इस योग्य नहीं हूँ कि तू मेरे आराधक और एक शब्द कहे और मेरी आत्मा चंगी हो जाएगी। पेज नंबर 72। बस जाओ तुम मंदिर मेरे अंदर। बस जाओ तो
हम प्रार्थना करें। हे सदा हमारे हृदय में सदा बना रहे, हे कृपा कर हमारे प्रभु क्रीस्त के द्वारा। अपने इकलौते पुत्र के पुनरुत्थान द्वारा ईश्वर ने आप लोगों का त्राण किया और आप लोगों को अपने पुत्र पुत्रिया बना लिया है। वह आपको अपने आनंद का वरदान भी दे। आमीन। मुक्तिदाता क्रिस्त ने आप लोगों को चिरस्थायी स्वतंत्रता दी है। वे आप लोगों को अनंत जीवन के सहभागी बनाए। आमीन। आप लोग बपतिस्मा में विश्वास के द्वारा क्रिस्त के साथ जी उठे। आप लोग इसी विश्वास के अनुसार जीवन बिताकर उनके राज्य में सदा सर्वदा विराजे। आमीन। और सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा आप लोगों को आशीर्वाद दे। आप लोग विदा लें, प्रभु की शांति आपके साथ रहे। हालेलुया। हालेलुया। ईश्वर को धन्यवाद। हालेलुया। हालेलुया। कृष्ण भाइयों बहनों, हम लोग नसीब वाले हैं ईश्वर की आशीष से। पुरोहित लोग और जो चर्च के आसपास में हम इस बलिदान में भाग ले पा रहे हैं, परंतु आप लोगों को, कई लोगों को इस बलिदान में भाग लेने का भाग नहीं मिल रहा है, नसीब नहीं है इन दिनों। इसके लिए कारण है, हम ईश्वर से प्रार्थना करें कि ये स्थिति जल्दी से हमसे दूर हो जाए और जल्दी हम एक स्वाभाविक जीवन जी सकें, जैसे दैनिक जीवन, दैनिक दिनचर्या फिर से शुरू कर सकें। इसके लिए हम उसी दयावान प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु इस स्थिति से हमें निपट कर जल्दी ही एक शांति का और प्रेम का, सुरक्षा से भरा हुआ दिन हमारे बीच में लाएं। हम जल्दी ही इस बलिदान में भाग लेकर प्रभु के वचन को सुनकर प्रभु को ग्रहण करने का हमें दिन मिले। और हम सभी पागल लोग आपके लिए रोज प्रार्थना करते हैं, आप उस प्रभु के प्यार में, भक्ति में हमेशा बढ़ते जाएं। और ये भी ध्यान रखें, हम आपसी प्यार में बढ़ते जाएं, ताकि हम पहले क्रिस्तियों के जैसे वह भावना प्रकट करें, हम प्रभु के लोग हैं, प्रभु के भक्त हैं। इस मिस बलिदान के द्वारा यहाँ से आप सबको प्रभु की आशीष मांगता हूँ। हम सब आपकी सुरक्षा के लिए मांगते हैं। आप भी हम सब मिलकर सभी बीमारों के लिए प्रार्थना करें। अनेक लोग दुख में हैं, परेशानी में हैं, आप लोग सुखी रहें। धन्यवाद। एंड गॉड ब्लेस यू। प्लीज टेक पेज नंबर 280। Yeah.
गया एक चतुर्थ तेरा जीत गया मौत से गुंज उठा एक विजय का नाम